वाइट पे ब्लैक है ना, ये अच्छा लगा। ये अच्छी है वाइट। ये 230 का। ये बड़े जानवर हैं? वहाँ होगी, ऊपर होगी, ले लो तुम ना अपने कमरे के लिए, वहाँ उनके पास होगी। ये छोटे बच्चे हैं। वो वाला ना, देखो नाक एक नाक में डला हुआ है ना, नाक ये मारने वाली गाय है ना। समझ में आ रही है? गुस्सा वाली नहीं। बच्चा कौन सा तुम्हारा बच्चा लेके घूमे? भागेगी, छोड़ देना यहाँ पे। डेढ़ मांग रहे हैं भाई इसके, 1.5 लाख। फाइनल वाली बात करें ताकि फाइनल वाली बात करूँ, ये मैं 1.20 से 1 रुपया कम में नहीं पूछता। बिल्कुल फाइनल वाली बात। ये बहुत प्यारी चीज़ है, खूबसूरत है, खूबसूरत बना हुआ जानवर है। ये सारा खूबसूरत, मैं असल में मेरी कास्ट भी मेमन है, तो मैं कुर्बानी जैसी अपनी करता हूँ वैसे ही जानवर भी लेकर आया हूँ। बच्चे ये आज सुबह सुबह बिकाई, छोटा ला, ये 90,000 का बिका। बहुत खूबसूरत है, ये बच्चों के मतलब का जानवर है। और उसके पीछे जो गाय खड़ी है ये माजी में टोटल मांगा तो फाइनल लाख रुपये मांगा, 5,000 रुपये कम, लाख रुपये। ये दूसरी नस्ल है। अरे ब्लैक वाली, अरे ये पागल गाय देखो, पागल गाय। बड़े हैं, तो छोटे के चक्कर में ना खूबसूरती में लिया है। मैंने बोला नहीं कि लोग डर रहे हैं। अभी थोड़ा पीछे रहो भाई, मारना से। ये ना गुस्से वाली है ना, वो देखो। और ये वाला करो ना, ये नहीं डर रही, वाला ये तुमसे डर रही है।
ये 1,30,000। अरे भाई मछली की बनी है। ये एक्चुअली बीमारी वगैरह नहीं होती है, तो ये करना पड़ता है। मुंह कोड़ नहीं होगा, जानवरों को मुंह कोड़ की बीमारी हो जाती है, तो रख के इनको मुंह कोड़ की बीमारी नहीं होती। ये चलता है, आप हर फार्म में जाएंगे लगा हुआ है। गाड़ी में है, चलो हाँ, गाड़ी में। अच्छा, वेट कितना होता है?